ये वॉयलेट ऑफलाइन स्प्लिट पेल फेलो का मेल है और वॉयलेट ऑफलाइन पेल फेलो की फीमेल है। माशाल्लाह ब्रीडर पेयर है, पूरी लेंथ के बिग साइज के ये बर्ड्स हैं। बहुत डार्क सॉलिड कलर के बर्ड्स हैं माशाल्लाह से। ये पूरा ब्रीडर पेयर है। ये इसके माशाल्लाह 4 बच्चे हैं, 3 स्प्लिट्स हैं और 1 विजुअल है। 5 बच्चे निकले थे, 2 विजुअल थे और 3 स्प्लिट्स थे, 1 विजुअल एक्सपायर हो गया। ये फीमेल का साइज और मेल का भी साइज और कलर।